फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर राजेश साहू, कंसल्टेंट फिजिशियन एंड सर्जन। विंटर के सीजन में सर्दी जुकाम खांसी होना एक आम समस्या होती है। यह एक वायरल इन्फेक्शन होता है जो स्वतः ही 7 से 10 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। इसमें किसी भी प्रकार के एंटीबायोटिक्स लेने की ज़रूरत नहीं होती है। एंटीबायोटिक्स ओनली बैक्टीरिया पे काम करता है, ये वायरल पे काम नहीं करता है। इस समय रनिंग नोज होने के कारण और फीवर आने के कारण डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। इस कारण हमें अधिक से अधिक लिक्विड डाइट लेते रहना चाहिए। इस समय यदि हम कुछ आहार का ध्यान रखें तो सर्दी जुकाम जल्दी ठीक किया जा सकता है। इसमें क्या खाएं और क्या ना खाएं। इसमें लहसुन खाने से फ़ायदा होता है। लहसुन में एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल और वायरल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। शहद खाने से फ़ायदा होता है। शहद में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है जो अदर इन्फेक्शन को नहीं होने देता है। अदरक खाने से फ़ायदा होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है और इसमें मितली ना आए ऐसा गुण भी पाया जाता है। ओट्स खाएं। ओट्स में विटामिन्स, मिनरल्स और कैलोरीज पाई जाती हैं। हरी सब्जियां खाएं। हरी सब्जियों में सभी प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं। चिकन सूप पिएं। चिकन सूप में विटामिन्स, प्रोटीन्स, मिनरल्स और कैलोरीज की भरपूर मात्रा पाई जाती है। यदि आप शोरबा पीते हैं तो शोरबा पीना चाहिए। शोरबा में विटामिन्स, मैग्नीशियम, कैल्शियम, फास्फोरस पाया जाता है। इस समय क्या नहीं खाना चाहिए? पेशेंट को शराब नहीं पीना चाहिए। शराब से रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है और इससे डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम भी बढ़ती है। डेयरी से बने हुए प्रोडक्ट ना खाएं, इससे बलगम गाढ़ा हो जाता है। प्रोसेस्ड फूड का सेवन ना करें। भरपूर नींद लें जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और आपको ठीक होने में मदद मिलती है। जुकाम होने पर अदरक का एक छोटा टुकड़ा लें, उसे 1 गिलास पानी में उबाल लें, उसमें थोड़ा सा शहद डाल लें और नींबू डाल लें। उसको उबाल कर छान कर उसका सेवन करें। आपको सर्दी खांसी में फ़ायदा होगा। हल्दी वाला दूध ले लें, उसमें कुछ काली मिर्च और लौंग डाल लें, उसको उबाल कर ठंडा करके पिएं। ये सर्दी में लाभदायक है। इसी प्रकार से एक काढ़े का उपयोग कर सकते हैं। एक बर्तन लें, उसमें 2 गिलास पानी लें, उसमें 2 से 3 तेज पत्ते डाल लें, थोड़ा सा अदरक किसका डाल दें। इसके अलावा उसमें 5-6 लौंग डाल दें। इसके अलावा आधी चम्मच दालचीनी डाल दें और उसमें आधी चम्मच हल्दी डाल दें। इसी प्रकार उसमें 1 चम्मच अजवाइन डाल दें। 10 से 12 काली मिर्च क्रश करके डाल दें। एक आधी छोटी चम्मच काला नमक डाल दें स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा पुराना गुड़ डाल दें और 20 पत्ते तुलसी के डाल दें और इसको धीमी आंच पर उबालें। जब यह काढ़ा 50% रिड्यूस हो जाए, यानी कि 2 गिलास से 1 गिलास बचे, तब इसको छान लें और इस बचे हुए काढ़े को दिन में 2 से 3 बार सेवन करें। इससे हमारी सर्दी खांसी में आराम मिलेगा। मेरे द्वारा दी हुई जानकारी में यदि आपको कुछ पूछना है तो कमेंट्स करें।